से एक न्यू वीडियो के साथ आ चुके हैं। और आज का जो वीडियो होने वाला है बहुत खतरनाक होने वाला है। कौन है? कल हम लोग वीडियो शूट करने गए थे तो उधर कुछ हम लोग को मतलब कुछ हो गया, उधर कुछ बहुत मतलब दिखा था हम लोग को। तो वैसे आज हम लोग मतलब वीडियो नहीं बना पाए, जल्दी से हम लोग को उधर से भागना पड़ा। जो कि आज गांव के मतलब दूर पे शमशान घाट में आए हैं और 12 बजे रात को आए हैं। तो चलिए आपको दिखाते हैं। तो आइए, क्या नाम है, इधर गाइस शमशान घाट, ये रहा गाइस शमशान घाट है, इधर शमशान घाट है यहाँ पे। और चलिए आपको पास में से दिखा देते हैं। तो आइए, ये रहा गाइस शमशान घाट, ये शमशान घाट और यहाँ पे शमशान घाट है। चलिए आपको अंदर से दिखा देते हैं। इधर देखते हैं कुछ तो नहीं है ना, यहाँ पे देखिए गाइस, यहाँ पे तो कुछ है पूरा। इधर से देख लीजिए, उधर कुछ लाश जरा है, उधर वहाँ पे एक लाश जरा है। और क्या ही बताएं, हम लोग को बहुत डर लग रहा है। यहाँ पे लाश जरा है, देख लीजिए गाइस, ये रहा गाइस, यहाँ पे लाश चारों ओर देख लीजिए। शमशान घाट पतरा है और देख लीजिए एक बार। भागना मतलब भागना पड़ेगा, 12 बज रहा है और रात के 12 बज रहा है। तो गाइस हम लोग थोड़ा देर के आगे आए तो देखते हैं इधर क्या है गाइस हो रहा भूत हम लोग को। गाइस हम लोग को इधर से निकलना पड़ा शमशान घाट से। और ये बाजू में शमशान घाट था तो फटाक से हम लोग को निकलना पड़ा क्योंकि 12 बज रहा है और 12 बज के साढ़े मतलब 12 हो रहा है। तो लोग बस एक ही मोबाइल है, इसलिए कारण आपको नहीं दिखा पाए। फिर भी हम लोग को फटाक से इधर से निकलना पड़ेगा। तो वीडियो कैसा लगा आप लोग को एक बार कमेंट करके बता देना। ऐसे न्यू वीडियो लाते रहेंगे तो आप लोग कमेंट करके बता देना। चलिए किसी नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।